आप के अंदर जो चैतन्य पुरुष है वह सूक्ष्म स्वरूप परमात्मा का अंश है, और ये ब्रह्मांड का जो उत्पत्ति हुई है वो ईश्वर से हुई है। अगर आप असत्य पर हैं, अगर आप अधर्म पर हैं, अगर आपके भीतर से विरोधी आवाज़ निकल रही है आत्मा के द्वारा, तो आपको योग से लाभ बहुत मुश्किल है। आपके भीतर से आवाज़ आनी चाहिए कि हाँ, मैं परमात्मा की विधियों पर चल रहा हूँ, ऋषियों की बताई हुई विधियों पर चल रहा हूँ। तो आपके अंदर से जो सत्य की आवाज़ होगी वो आपको, सत्य स्वयं में ही अपने आप में बहुत बड़ा ईश्वर है। ये जो सत्य धर्म है, ये जो ईश्वर के प्रति आस्था, क्योंकि सृष्टि परमात्मा से हुई है, सृष्टि सत्य से हुई है, और हम अगर उनके विरोध नियमों में चलते हैं, अगर हम नशा, मांसाहार या अनेक प्रकार से जो हमारे धर्म या संप्रदाय संस्कृति के अनुकूल नहीं हैं, अगर वो काम कर रहे हैं, तो हमारे भीतर से स्वयं ही